मेरी प्यारी डुन्नू, कुर्सी से उतरो और दूध पीना स्टार्ट करो। और दूध पीकर तुम जल्दी से कुर्सी पर जाकर बैठकर और सो जाओ। सो जाओ, जाओ बैठ जाओ, सो जाओ, सो जाओ, सो जाओ। देखिए मेरी प्यारी डुन्नू सो जाएगी अब। देख लिए आप लोग, ऐसी है मेरी प्यारी बिल्ली। और आप लोग भी इसको सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए मेरे लिए।